सोचो कोई ट्रेन तेजी से आ रही है और कोई मेटल चीज ट्रैक पर रख दे, तुरंत दिमाग में खतरे की घंटी बज जाएगी। लेकिन यहाँ ऐसा नहीं हुआ, बल्कि ट्रेन तो धीरे से रुक गई, वो भी बिना टक्कर के। दरअसल ये सब मुमकिन हुआ एक खास ब्रेकिंग सिस्टम की वजह से, जिसे कहते हैं ब्रेक शू। इसका काम होता है रेल यार्ड में खड़ी ट्रेन को एक पॉइंट से आगे जाने से रोकना। जब ट्रेन ब्रेक शू से टकराती है तो वो उस पर दबाव डालता है और ट्रेन की स्पीड धीरे धीरे 0 हो जाती है। और अगर ट्रेन आखिरी पॉइंट तक पहुँच भी गई तो वहाँ होता है बफर स्टॉप, ट्रैक का आखिरी गार्ड, जो ट्रेन को पटरी से उतरने नहीं देता। ट्रेन सिर्फ एक ब्रेक से नहीं रुकती, वो कई लेयर्स के सुरक्षा सिस्टम पर भरोसा करती है ताकि वो सही वक्त और सही जगह पर रुके।